हाँ जी दोस्तों, तो एक और नया इसेकाई एनिमे आने वाला है और इसकी स्टोरी काफी कुछ सिमिलर लग रही है कैंप फायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड से। बस उसी में थोड़ा हैरम और अच्छा एमसी भी डाल दो। तो एज ऑलवेज हमारा एमसी ट्रांसपोर्ट हो चुका है एक दूसरी वर्ल्ड में, और ट्रांसपोर्ट होने के बाद ही उसे पता चल जाता है कि वो उस दुनिया में राशन की शॉपिंग कर सकता है, वो भी पैसों से। पर इसमें नया क्या है, तो बस वो अपनी इसी एबिलिटी का इस्तेमाल करके पूरा पूरा एक बिजनेस खड़ा कर देता है और बाद में बिजनेस बहुत पॉपुलर बन जाता है उस वर्ल्ड में। लेकिन इन द एंड उसका मेन गोल यही होता है कि एकदम आराम की जिंदगी बिताना, जो हम लोगों का भी है। तो एनिमे का नाम है डेली लाइफ ऑफ मिडिल एज्ड ऑनलाइन शॉपर इन अनदर वर्ल्ड, और ये 2025 में एयर होने वाला है। और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना बे।